22 जनवरी को चीन से छपड़ा लौटी न्यूरो साइंस में पीएचडी कर रही भारतीय छात्रा में कोरोना वायरस के संदिग्ध लक्षण पाए जाते ही स्वास्थ्य महकमे में खलबली मच गई और आनंद फानंद में उसे पटना के पीएमसीएच लाया गया। हालांकि चीन से लौटी एकता कुमारी ने बिहार की व्यवस्था पर उंगली उठाते हुए खुद को ठीक और जबरदस्ती अस्पताल लाने का आरोप लगाया है। आपको बता दें कि चीन से पनपे कोरोना वायरस को लेकर बिहार समेत पूरे भारत को अलर्ट मोड पर रखा गया है। चीन से आती तरीके से जांच की जा रही है। एयरपोर्ट से रिलीज कर दिया गया मुझे, जरा सा मुझे 98 फीवर हुआ, ये लोग जबरदस्ती भेज दिए। ये है बिहार की व्यवस्था, मुझे कुछ नहीं हुआ, कोई कफ नहीं है, कोई खांसी नहीं है। मैं घर के साथ 3 दिन से रह रही हूँ, एयरपोर्ट से रिलीज की गई हूँ, कलकत्ता एयरपोर्ट से। मुझे कुछ भी नहीं है, कोई व्यवस्था अच्छी नहीं की गई। आपको 97 फीवर होगा, आप चाइना से आओगे और तो आपको क्या बोल दीजिएगा, आप कोरोना वायरस प्रिकॉशन लेना चाहिए ना मैम, प्रिकॉशन लेना चाहिए, प्रिकॉशन। मैं प्रिकॉशन ले रही हूँ, जब कुछ होगा तब लूंगी ना। ठीक है।